परीक्षा थी उसमें कुछ बदलाव आया था और अभी छात्र जो थे वो अपनी एडमिशन करवा रहे थे और इस कारण सभी जो एनएसए के कार्यकर्ता थे उनकी समस्या का समाधान करने में व्यस्त थे, इसलिए हम आपके बीच में आने में थोड़ा समय लगा दिया। छात्र साथियों, जिस उपलक्ष्य को लेकर आज हम आपके सामने आए हैं वो है एनएसए का मैनिफेस्टो का नाम है आवाज आपकी संकल्प हमारा। छात्र साथियों, आपको बता दूं कि इस मैनिफेस्टो के जरिए छात्र छात्राएं हमें समस्याओं के बारे में रूबरू करवाते हैं और एनएसए जो है उसका समाधान करवाती आ रही है। आपको बता दूं कि पिछले वर्ष से हमने ये मैनिफेस्टो लॉन्च किया था, जिस कारण हमें पता चला था कि एमबीए डिपार्टमेंट में प्रोजेक्टर नहीं है, उसको एमबीए डिपार्टमेंट को हमने प्रोजेक्टर जो था वो दिया और थर्ड फ्लोर में जो था वो वाटर कूलर की समस्या आ रही थी।